नमस्कार दोस्तों, दीपशिका के किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आशा करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों, आज मैंने लेमन टी बना ली है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही बढ़िया और पता है फ्रेंड्स, बहुत ही ज़रूरी है। आजकल बरसात का मौसम है, खांसी जुकाम, गले में खराश अजीब सी हो जाता है, तो आप ये लेमन टी पी सकते हैं। बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, बहुत ही फ़ायदेमंद है और बनाना बिल्कुल आसान। तो चलिए बना लेते हैं। तो जी, एक भगोने में 2 ग्लास मैंने पानी चढ़ा दिया है। 2 ग्लास मैं बना रही हूँ, आप जिस हिसाब से बना रहे हो उस हिसाब से डाल सकते हैं। तो जी 2 ग्लास मैंने ये पानी डाल दिया है भगोने में। गैस जल रही है और बहुत तेज़ आंच में इस पानी को गर्म करना है। तब तक हम पानी गर्म होने लगेगा, खौलने लगेगा, वैसे ही हम इसमें तुलसी के पत्ते डाल देंगे। 5-6 तुलसी के पत्ते ज़रूर डालिएगा और बहुत ही ज़रूरी होते हैं और बहुत फ़ायदा करते हैं तुलसी के पत्ते। अब इसमें डाल देंगे थोड़ी सी दालचीनी। केवल छोटे छोटे से मैंने टुकड़ा डाले हैं, तो जी 1 टुकड़ा छोटा डालिएगा और 4 लौंगे हैं और 4 काली मिर्च हैं। 4 लौंगे और 4 काली मिर्च। अब इसको हमें खूब खौलाना है बहुत अच्छे तरीके से और ये बहुत फ़ायदेमंद होती है लेमन टी। अब इसमें हमने डाल दिया है अदरक का जो पाउडर होता है ना, जिसे सौंठ का पाउडर कहते हैं, वो डाल दिया है अदरक का। ये ड्राई पाउडर आता है, बाज़ार में मिल जाता है आसानी से। अदरक है आपके पास तो आप अदरक भी डाल सकते हैं और इसको बहुत अच्छे से हम खौल जाने देंगे। खूब खौला लगना चाहिए और तभी इसके जो सारी चीज़ें हैं वो आएंगी। अब ये मैंने चाय पत्ती डाली है, लेकिन ये चाय पत्ती आम चाय पत्ती नहीं है, ये बिना किसी फ्लेवर की चाय पत्ती है। आप रामदेव जी की जो आती है चाय पत्ती वो भी डाल सकते हैं और जो वैसे घर में अगर नॉर्मल चाय पत्ती है वो भी आप डाल सकते हैं। तो जी ये डाल दिया है मैंने और इसके बाद मैं इसमें मीठा डालूँगी। मीठा आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जो जितना मीठा आप पीते हैं। अगर इसमें नहीं पीते हैं तो मत डालिएगा। अब इसमें 1 नींबू, मैंने आधा नींबू करीब जो है इसमें मैंने जो है निचोड़ दिया और इसको भी मैं इसी में डाल दूँगी, ताकि इसका कलर भी आ जाए, इसका मतलब टेस्ट भी आए और इसको फ़ायदेमंद ये हो जाए। और तो ये समझिए ये चाय बहुत इसमें सेंधा नमक डाल दिया, 1 चुटकी सेंधा नमक आपको डालना है। गले में खराश है, खांसी है, जुकाम है या सर दर्द हो रहा है, आप ये चाय बना के पी सकते हैं। मैंने थोड़ी सी मिश्री डाली थी, आप चाहें तो इसमें चीनी डाल सकते हैं, जो अगर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जो है इसमें डाल सकते हैं। ये बहुत फ़ायदेमंद होती है। अब जो मैंने 2 ग्लास ले लिए हैं और इसमें डाल दिया है नींबू के टुकड़े और ये ज़रूर डाल दीजिएगा। लेमन टी में अच्छे भी लगते हैं और बहुत इसका टेस्ट बहुत गजब का आ जाता है। और इसमें चाय को हमने छान दिया है, ये लेमन टी, और इस तरीके से ये चाय मैंने सर्व कर दी है और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही बढ़िया और बहुत फ़ायदेमंद ये चाय है। ज़रूर पीजिएगा बरसात के मौसम में और इम्यूनिटी बूस्टर कहलाती है ये चाय लेमन टी। और बन गई है, बनाइए पिलाइए अपने पूरे परिवार को और इससे फिर कोई बीमारी जो है जल्दी जो है हमें नहीं लगती है। तो चलिए मिलते हैं हम नई रेसिपी में। नमस्कार।